वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो आज का व्लॉग है डूडन वाटरफॉल जो कि अंताल्या टर्की के अंदर है। बेसिकली अंताल्या के अंदर दो वाटरफॉल्स हैं जो कि सेम नेम पे हैं और बेसिकली उनको अपर और लोअर कहा जाता है। और आज हम जा रहे हैं जो लोअर वाटरफॉल है, लोअर डूडन वाटरफॉल। सो चल लेट्स सी कि आपको कैसी वीडियो लगती है और कैसा व्यू आता है। आई होप यू गोना एंजॉय दैट। ऑलराइट, तो यहाँ पे हम जा रहे हैं डूडन वाटरफॉल की तरफ और साथ ये रिजॉर्ट्स बने हुए हैं सब, और ये रास्ता जा रहा है और साथ यही जो वाटर आ रहा है, ये सब पानी जो है क्लीन एंड क्लिस्टर वाटर जो है, ये ग्लेशियर्स का बेसिकली पिघला हुआ वाटर है। और ये जा रहा है सब जो कि एट द एंड वाटरफॉल बनती है, ये सारा पानी उसी की तरफ जा रहा है। सो साथ मेरे फ्रेंड्स हैं जो कि मेरे फ्लैटमेट्स हैं और हम जा रहे हैं टूवर्ड्स डूडन वाटरफॉल। तो साथ ये बहुत ज़बरदस्त सिटिंग फैमिलीज़ के लिए रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं और पिकनिक एरियाज़ बने हुए हैं जहाँ पे डिफरेंट फैमिलीज़ आती हैं और यहाँ पे अपना डे स्पेंड करते हैं लाइक ऑफ डेज़ में। और अंताल्या बेसिकली एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है और यहाँ पे ड्यूरिंग समर टाइम मिलियंस ऑफ टूरिस्ट जो होते हैं वो ऑल अराउंड द वर्ल्ड यहाँ पे आते हैं और इट्स अ रियली ब्यूटीफुल प्लेस टू विज़िट। ऐसे ये इसके बेसिकली हम इसको नहर कह लें जो कि ये पानी जा रहा है, साथ इसके लेफ़्ट राइट दोनों साइड पे फुटपाथ बनी हुई हैं और डिफरेंट पिकनिक एरियाज़ हैं, साथ पार्क्स बने हुए हैं बहुत ज़बरदस्त जहाँ पे फैमिलीज़ एंड टूरिस्ट अपना टाइम स्पेंड करते हैं। और ये बहुत ज़बरदस्त क्लीन एंड क्लिस्टर वाटर जो है वो जा रहा है बेसिकली, जो कि आ रहा है माउंटेन से और ग्लेशियर से आ रहा है, बिल्कुल साफ़ पानी। और ये सारा रास्ता साथ के साथ जा रहा है और यहाँ पे टूरिस्ट के लिए डिफरेंट राफ्टिंग और डिफरेंट जो वाटर स्पोर्ट्स हैं उनका भी बेसिकली यहाँ पे इंतज़ाम है। और ये जो है आप देख सकते हैं चीज़ें इनके ऊपर लगी हुई हैं, तो ये सब उसकी बेसिकली इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं राफ्टिंग के लिए और वाटर स्पोर्ट्स की चीज़ें हैं। तो बहुत ज़बरदस्त एनवायरनमेंट है, बहुत ज़बरदस्त चीज़ों को मैनेज किया गया है बेसिकली। और ये सारे रिजॉर्ट्स बने हुए हैं जो कि अंताल्या के अंदर हैं। तो ये एंड पॉइंट है इस कनाल का कह लें, और जहाँ पे बेसिकली साथ लाइट्स भी हैं जिसका व्यू रात को इनका व्यू जब ऑब्वियसली डिफरेंट कलर्स लाइक एम्बियंट्स लाइट्स जो कि पानी के ऊपर डिफरेंट लाइट्स पड़ती हैं तो एक बहुत ज़बरदस्त व्यू आता है यहाँ से। सो ये है जो एंड पॉइंट है। सो लेट्स सी आगे देखते हैं किस तरह का व्यू आने वाला है डूडन वाटरफॉल का। Wow, it's totally looking amazing. Look at this view. Wow, subhanallah. So, sub, look at this view. तब बेसिकली एक बाउंड्री है जो कि ये जो सी का एरिया है, यहाँ डिफरेंट टूरिस्ट बोट्स के ज़रिए भी आते हैं जो कि नीचे से व्यू देख सकते हैं। और यहाँ पे डिफरेंट लाइट्स लगी हुई हैं माउंटेन्स के पास, और इसके जहाँ पे पानी गिर रहा है वहाँ पे सब लाइट्स लगी हुई हैं जो कि रात को जब लाइट्स इस गिरते हुए पानी के ऊपर वाटरफॉल के ऊपर पड़ते हैं तो बहुत ज़बरदस्त व्यू आता है। और ये सब व्यू है, इसके साथ ये सब पार्क्स बने हुए हैं जहाँ पे टूरिस्ट बैठ सकते हैं, पिकनिक एरियाज़ हैं, पार्क बने हुए हैं। ये बेसिकली लारा के एरिया के अंदर वाटरफॉल है। तो और इसके आसपास सब रिज़ॉर्ट्स हैं, जितने भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं आपको सामने, ये सब रिज़ॉर्ट्स हैं टूरिस्ट के लिए, अपार्टमेंट्स हैं। और व्हाट अ ब्यूटीफुल व्यू। शॉर्ट सा व्लॉग आपको पसंद आएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करें,
वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।